देखो, जब भी ग्राउंड का घास सूख जाता है तो उस घास को इस तरीके से रिपेयर किया जाता है, जिसके लिए सबसे पहले घास के ऊपर छेद किया जाता है, फिर उन छेद में नए घास के बीज को डाल दिया जाता है, फिर कुछ दिनों में वहां पर नया घास आ जाता है। लेकिन इस प्रोसेस में बहुत ही ज्यादा टाइम लगता है। लेकिन जब इनके पास टाइम कम होता है तब ये लोग एक दूसरा तरीका अपनाता है, जिसमें किसी दूसरे जगह से इस टूल की मदद से नए घास को उठा लाने के बाद पुराने घास को वहां से हटाकर इस नए घास को वहां पर लगा दिया जाता है। भी इसको 9 लोगों ने ही लाइक किया।